दादाजी को हो गए हैं पूरे 5 दिन दाढ़ी रखे हुए। बैड है। चलो तैयार होते हैं, पहन ली शर्ट, पहनते हैं जूते, पजामा के जूते। अरे घड़ी भी लाओ भैया, 15 लाख की घड़ी। पहन ली घड़ी। अब थोड़ा सैंड वैंड मार ले, पैंट के अंदर भी मारते हैं। चलो बेटा वाह, जाने से पहले कुछ पैसा निकाल ले। और मैं मेट्रो से जाऊंगा, मैं डाउन टू अर्थ हूँ ना भाई। मेट्रो में जाते मिल गए कुछ जान पहचान के लोग। अबे ये नहीं, मेरे सब्सक्राइबर। दोस्त तो ये लोंडे मिले मुझे मेट्रो में। चैनल क्या आ गया? ओला वीडियो देखता हूँ, चैनल का नाम नहीं पता भाई। अगर मुझे सब्सक्राइब कर रखा होगा ना, तेरा नाम लूंगा वीडियो।